हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को दबाएं। लेटेस्ट न्यूज सबसे पहले देखने के लिए। हम सभी रेलवे यात्रा करते हैं, तब हमने ये जरूर देखा होगा कि रेलवे पटरियों के बीच में पत्थर होते हैं। कभी कभी जल्दी के चक्कर में लोग रेलवे ट्रैक को भी पार करते हैं। हालांकि ये क्रॉसिंग ट्रैक्स बहुत खतरनाक होते हैं और कई बार लोग इसे पार करने के चक्कर में अपना जीवन खो देते हैं। लेकिन कभी कोई ये नहीं सोचता कि रेलवे ट्रैक के बीच पत्थर क्यों होते हैं, जबकि इन पत्थरों को पार करना आसान नहीं होता। तो आइए हम आपको बताते हैं कि इन ट्रैक के बीच पत्थर क्यों होते हैं। दरअसल इन पटरियों के बीच पत्थर इसलिए रखे जाते हैं क्योंकि जब ट्रेन चलती है तो उससे जमीन और पटरियों में कंपन होता है। मौसम के अनुसार तेज गर्मी के कारण पटरियों में फैलाव होता है और सर्दियों में सिकुड़न होती है। ये पत्थर पटरी में लगे लकड़ी के प्लैंक को जकड़ कर रखती हैं और ये लकड़ी के प्लैंक पटरियों को मजबूती से पकड़ता है। क्योंकि ये पत्थर नुकीले होते हैं और लकड़ी के प्लैंक इन पर फिसलते भी नहीं। अब जब ट्रेन इन पटरियों पर दौड़ती है तो इसका पूरा जोर इन लकड़ियों के प्लैंक पर पड़ता है तो इन पत्थरों पर आ जाता है। इससे कंपन, पटरियों का सिकुड़ना और ट्रेन का भार सब बैलेंस हो जाते हैं। अक्सर पटरियां जमीन से थोड़ी ऊंचाई पर होती हैं, जिससे बारिश का पानी भी नहीं रुकता। यही कारण है कि इन पटरियों के बीच में पत्थर होते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को दबाएं। लेटेस्ट न्यूज सबसे पहले देखने के लिए।